the piggybacking concept in computer network. Whenever a data is transmitted from the transmitter to the receiver sends the acknowledgement back to the transmitter that the data is correctly received. But the problem is that when I am sending the multiple message, suppose hundreds of message I have transmitted from the transmitter to the receiver sends the hundreds of acknowledgement to the transmitter, okay, due to which the effective utilization of bandwidth is not taking place. Means jitna utilization bandwidth ka hona chahiye uska 50% utilization ho raha hai, because our main concern is to send the information. Acknowledgement ke liye half of the channel bandwidth ka required hai and remaining half of the channel is required for transmission of the data. That's why for reducing this drawback, the piggybacking concept is used. What happens in the piggybacking? In piggybacking, sending of acknowledgement is delayed until the next data frame is available. Means what? With the help of example, it will be more clear. Suppose there are two stations X and Y, okay, both are sending and receiving the information from each other. X has data to send. Suppose X want to send the information to Y. So, X will send the data. This data is sent to the Y. After a particular time interval, this data is received at the receiver. Now, Y has data to send. Y has data to send to X. Okay, means Y wants to send the some information, some data to X. So, what it will does, it will attach the previous data's acknowledgement. Previously, jo data received hua tha, uska acknowledgement, अभी जो डेटा इसको सेंड करना है उसके साथ में वो क्या करेगा, अटैच करेगा, ठीक है, एंड इट विल सेंड टू द एक्स. देन एक्स हैज डेटा टू सेंड. नाउ व्हाट एक्स विल डस, एक्स से वाई पे जो डेटा रिसीव हुआ था उसका एक्नॉलेजमेंट तो मिल गया, लेकिन वाई से एक्स पे जो डेटा अभी रिसीव हो रहा है, दिस इज डेटा, दिस इज द सेकेंड डेटा, ओके, विच इज ट्रांसमिटेड थ्रू वाई. Y ने जो डेटा ट्रांसमिट किया है इसका एक्नॉलेजमेंट अभी X क्या करेगा, अपने डेटा के साथ में अटैच कर लेगा, ओके, विद इट्स डेटा इट विल अटैच द एक्नॉलेजमेंट ऑफ दिस प्रीवियस डेटा एंड इट विल सेंड टू द स्टेशन Y. देन Y डज नॉट हैव डेटा टू सेंड. अभी Y के पास में कोई डेटा सेंड नहीं करना है, बट उसको इससे पहले जो डेटा रिसीव हुआ है उसका सिर्फ एक्नॉलेजमेंट सेंड करना है. तो सिंपली इट विल सेंड द एक्नॉलेजमेंट टू X. Okay. So, what happens in the piggybacking? Sending of acknowledgement is delayed until the next data frame is available for transmission. ठीक है, अभी इसके पास में जब डेटा रिसीव होता है फर्स्ट टाइम में, तो ये क्या करेगा, डिले करेगा. जब तक, कब तक डिले करेगा एक्नॉलेजमेंट को, जब तक कि इसको सेंड नहीं करना है कोई इंफॉर्मेशन टू X. जब इसको इंफॉर्मेशन सेंड करना है X के साथ में, तो वो क्या करेगा, इसके साथ प्रीवियसली जो डेटा रिसीव हुआ था वो डेटा का एक्नॉलेजमेंट अपने प्रेजेंट डेटा के साथ में अटैच करके एक्स को सेंड कर देगा. तो इससे क्या होगा, बैंडविड्थ का इफेक्टिव यूटिलाइजेशन होगा, इफिशियंटली हम बैंडविड्थ को यूज कर रहे हैं. द एक्नॉलेजमेंट इज हुक इन टू द आउटगोइंग डेटा फ्रेम. ठीक है, हम अटैच कर रहे हैं एक्नॉलेजमेंट को विथ द आउटगोइंग डेटा फ्रेम. बट ऐसा सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन में नहीं होता है. सिंप्लेक्स ट्रांसमिशन में जैसे एक सिर्फ सेंडर सेंड कर रहा है मैसेजेस एंड रिसीवर इज गोइंग टू रिसीव द मैसेजेस, वहाँ पे एक्नॉलेजमेंट देना ही पड़ेगा. वहाँ पे कोई डेटा अगर रिसीवर को सेंड नहीं करना है तो वहाँ पे हम पिगी बैकिंग यूज़ नहीं कर सकते हैं. पिगी बैकिंग हम यूज़ करेंगे फुल डुप्लेक्स ट्रांसमिशन में, जहाँ जो कि बाई डायरेक्शनल ट्रांसमिशन होता है. ठीक है, मीन्स एक्स को भी ट्रांसमिट करना है सम इन्फॉर्मेशन टू वाई, वाई हैज सम इन्फॉर्मेशन टू सेंड टू वाई, सेंड टू एक्स. देन बोथ एंड एक्स एंड वाई, what they will does, they will not separately reverse the acknowledgement, but with their data they will encapsulate the acknowledgement and then send to the next station. If it is X then Y, if it is Y then X. Okay, simply agar hum iska example dekhenge piggybacking ka, suppose I have a letter received from Mumbai University. Ek Mumbai University se mujhko letter receive hua hai jiska mujhko acknowledgement dena hai. मेरे एक फ्रेंड है फैकल्टी, वो भी अभी मुंबई यूनिवर्सिटी जा रहे हैं, तो मैं क्या बोलूँगा कि मेरा एक्नॉलेजमेंट आप साथ में लेके चले जाएंगे. तो मेरा एक कंप्लीट जो ये है क्या बोलेंगे, एक ही टाइम में यूटिलाइजेशन क्या हो जाएगा, डबल, बिकॉज दे हैव ही और शी वांट टू सबमिट हिज लेटर टू मुंबई यूनिवर्सिटी विथ हिम, ही विल कन्वे
my acknowledgement with him. That's why ऐसे क्या होगा, पिगी बैकिंग कंसेप्ट यूज होगा. जहाँ पे बायडायरेक्शनल कम्युनिकेशन होता है वहाँ पे हम पिगी बैकिंग कंसेप्ट यूज करेंगे ऑफ कंप्यूटर नेटवर्क के. वहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन बायडायरेक्शनल ट्रांसमिट करना है तो इन्फॉर्मेशन रिसीव होता है तो उसका एक्नॉलेजमेंट अटैच करके नेक्स्ट स्टेशन पे ट्रांसमिट करेंगे. ओके, दिस इज ऑल अबाउट पिगी बैकिंग कंसेप्ट. थैंक यू.